अगर ये 3 ट्रैक्टर आपको रास्ते में कहीं भी दिख जाए तो बच के चलना, क्योंकि इन ट्रैक्टर्स के मालिक का पूरा एरिया में काफी ज्यादा भौकाल रहता है। तो भाई नंबर 3 पर आता है मैसी फर्गुसन 9500। और गाइस इस ट्रैक्टर के मालिक के पास अंधा पैसा होता है, तो इनसे पंगा मतलब शहर में नंगा। और भाई नंबर 2 पर आता है मॉडिफाइड स्वराज 855। और इस ट्रैक्टर के मालिक का पूरे एरिया में कितना दबदबा होता है ये मुझे आपको बताने की जरूरत नहीं है, तो पंगा लेने की कोशिश भी मत करना। अब लास्ट वाली ट्रैक्टर को देखने से पहले अगर आप भी बजरंगबली के सच्चे भक्त हो तो हमारे वीडियो को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब और फॉलो जरूर करना, और कमेंट में दिल से 3 बार जय श्री राम जरूर लिख देना मेरे भाइयों। अब गाइस फाइनली नंबर 1 पर आती है जॉन डेयर 5050D। और इस ट्रैक्टर की तरह इनके मालिक भी शेर से कम नहीं होते हैं, क्योंकि जॉन डेयर 5050D के मालिक का जिगरा काफी ज्यादा बड़ा होता है, इसीलिए सावधान रहे, सतर्क रहे।